दोस्तों यार आपने अपने बचपन में कभी ना कभी हिल क्लाइंबिंग ये वाला गेम तो जरूर खेला होगा, जिसे खेलने में मजा भी बहुत आता था। और यार दोस्तों इस गेम को खेलते वक्त आपके भी दिमाग में एक ख्याल जरूर आया होगा कि आखिरकार भाई इस गेम का एंडिंग कहाँ पर होता है, ये गेम खत्म कहाँ पर होता है। तो दोस्तों आइए चलिए देखते हैं। दोस्तों बेसिकली इस गेम में होता क्या है कि इसमें बहुत सारे गाड़ियां आपको मिलते हैं, उनमें से कोई भी एक गाड़ी आप लेकर जाकर जंगलों में मस्त दौड़ा सकते हैं अपने गाड़ी को। और यार दोस्तों जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे आपको फ्यूल्स और कॉइन्स वगैरह मिलते जाएंगे। बस आपको अपनी